नाम क्या है? ISO, पूरा नाम? International Organization for Standardization. काम क्या करता है? ISO is an independent, non-governmental organization that sets standards to ensure the quality, safety, and efficiency of the product. ये तुम सोशल साइंस वाले ISO की तो बात नहीं ना कर रहे हो? अरे ये भी तो वहीं से आया है ना। An organization that sets standard to all kind of measurement. लगता है तूने अच्छे से सोशल स्टडीज पढ़ा नहीं था। हाँ, तू कौन सा पढ़ा था? कैमरा सेंसर इसी को बोलते हैं। हाँ, यही बनता है इमेज जो तुम क्लिक करते हो, और इसका काम होता है कितना लाइट के प्रति सेंसिटिव होना है। इन अदर वर्ड्स, लाइट्स को कितना प्रायोरिटी देना है। इसको ISO से डिनोट किया जाता है, और इससे कितना सेंसिटिव होना है ये इसके ISO वैल्यू से डिसाइड होता है। कम ISO वैल्यू, एक्सपोजर भी कम, सेंसिटिविटी भी कम। ज़्यादा ISO, ज़्यादा एक्सपोजर, ज़्यादा सेंसिटिव, और चेहरा भी ज़्यादा चमकेगा। तब तो मैं ISO वैल्यू को ज़्यादा ही रखूँगा, मुझे भी तो चमकना है ना। लालच, बुरी बला। इन लो लाइट कंडीशंस तुम्हारे फुटेज में और एक चीज़ आने लगेगा जिसे बोलते हैं ग्रेन्स, जो कि तुम्हारे फुटेज की सॉल्यूशन है अगर तुम लेने से पहले कंट्रोल कर लो कैमरा सेटिंग्स और लाइट को। आजकल तो लेने के बाद भी काम हो जाता है। फोटो लेने की? हाँ, हो जाता है, पर बाद में ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा रिस्क और एक लिमिट तक। तो क्यों ना कल करे सो आज कर, नहीं, ये वाला नहीं। क्यों ना जो पोस्ट प्रोडक्शन में करे वो प्री प्रोडक्शन में ही कर ले। कुछ मैच नहीं कर रहा है। समझ में आ रहा है ना? तो कहने का मतलब जितना अच्छा रिजल्ट तुम निकाल सको क्लिक करने समय, उतना तुम्हारे लिए ही अच्छा होगा एडिट करने समय। ठीक है, समझ गया। पर ग्रेन्स को कैसे कम करें? ग्रेन्स को हटाने से पहले ये समझो ग्रेन्स आता क्यों है। ग्रेन्स तुम्हारे हाई ISO वैल्यू की वजह से नहीं, लो लाइट की वजह से आता है। जैसे इस फुटेज को देखो, इसका ISO वैल्यू 200 है, फिर भी इसमें ग्रेन्स आ रहे हैं। और इस फुटेज को देखो, इसमें 2000 वैल्यू है ISO का, फिर भी इसमें ग्रेन्स नहीं। क्यों? लाइटिंग। इसे हटाने का सबसे अच्छा तरीका, तुम लाइट्स को बढ़ा दो, ग्रेन्स अपने आप घट जाएगा। और अगर लाइट्स नहीं बढ़ा सकते तो अपने फ़ोटो को रो में क्लिक करो। इससे क्या होगा, पोस्ट प्रोडक्शन में लाइटरूम जैसे सॉफ्टवेयर्स में तुम्हें एक ऑप्शन मिलता है नॉइज़ रिडक्शन का। इससे तुम अपने फुटेज में आए हुए ग्रेन्स को कुछ हद तक घटा सकते हो। तो अब बात आती है ISO वैल्यू को कितना रखें। देखो, फोटोग्राफी में ऐसा कोई फिक्स्ड रूल या फिक्स्ड वैल्यू नहीं है, बट मैं तुम्हें एक रेंज बता सकता हूँ। डे लाइट में जब मैं शूट करता हूँ तो अपने ISO वैल्यू को 100 से 320 तक रखता हूँ, और इंडोर शूट्स में 2000 से 3200 तक रखता हूँ। एक लाइन में समझो तो जहाँ पे ज़्यादा लाइट है वहाँ ISO को घटा दो, और जहाँ कम लाइट है वहाँ ISO को बढ़ा दो। तो अब बात बचती है एक परफेक्ट या करेक्ट ISO वैल्यू को कैसे चूज़ करें। देखो, एक तरफ है लो ISO, एक तरफ है हाई ISO, इन दोनों के बीच में ही कहीं होगा परफेक्ट ISO, वो तो तुम्हें ही ढूंढना पड़ेगा। और इसे परफेक्ट बनाने के लिए प्रैक्टिस इन डिफरेंट लाइटिंग सिचुएशंस, क्योंकि किसी महान पुरुष ने कहा है,